नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल ऑटोमोटिव सॉल्यूशन में आपका स्वागत है। आज का जो मेरे पास गाड़ी है वो रेनो का क्यूट गाड़ी है और इसके अंदर जो कंसर्न है वो बता देता हूँ मैं। मिसिंग प्रॉब्लम है और इंजन चेक लाइट का प्रॉब्लम है। क्यूट गाड़ी है, आप देख सकते हो। तो कस्टमर का कंसर्न को चेक करते हैं और करते हैं गाड़ी को स्टार्ट और दिखाते हैं आपको बिना टाइम ख़राब करे हुए। तो गाड़ी मैंने स्टार्ट कर दी है, आप देख सकते हो। इंजन चेक लाइट, एयरबैग लाइट, जिगजैग लाइट और सीट बेल्ट और हैंड ब्रेक वगैरह की तो आ ही रही है, कोई दिक्कत नहीं है। वो हैंड ब्रेक तो लगा रखा है मैंने, पार्किंग का वाला। और गाड़ी मिसिंग कर रही है, तो मिसिंग चेक कर लेते हैं बाहर किस टाइप से मिसिंग कर रही है। गाड़ी मैंने स्टार्ट कर दिया है, तो बाहर चेक कर लेते हैं चल के। आप देख सकते हो किस टाइप से मिसिंग कर रही है गाड़ी। मिसिंग प्रॉब्लम आ रही है गाड़ी के अंदर। इस एंगल से भी दिखा देता हूँ आपको। काफ़ी वाइब्रेशन और मिसिंग कर रही है गाड़ी। ऐसा लग रहा है कोई सिलेंडर काम ही नहीं कर रहा हो, इस तरीके से प्रॉब्लम आ रहा है गाड़ी के अंदर। तो मेरा गाड़ी तो अभी मिसिंग कर रहा है, जो मैंने आपको दिखा दिया है। एक बार चल के क्लिप टूल लगाएंगे और चेक करेंगे कि कौन सा DTC आ रहा है। चलते हैं अंदर। और इंस्ट्रूमेंट पैनल के अंदर भी चेक लाइट आ रही है कंटिन्यू, आप देख सकते हो। इंजन माल फंक्शन का लाइट ब्लिंक कर रहा है और जिगजैग का कंटिन्यू आ रहा है, एयरबैग का कंटिन्यू लाइट आ रहा है। तो सबसे पहले क्लिप टूल लगाएंगे, यानी मेरा डायग्नोस टूल लगाएंगे और चेक करेंगे कि इसके अंदर किस तरीके से प्रॉब्लम्स आ रही है। तो मैंने ऑलरेडी क्लिप टूल लगा रखा है ताकि समय ख़राब ना हो। और चलते हैं फॉल्ट फाइंडिंग के अंदर, इंजेक्शन कंप्यूटर के अंदर, और देखते हैं कौन सी DTC ट्रबल कोड बन के आ रहा है। तो आप देख सकते हो काफ़ी ट्रबल कोड बन के आ रहा है। जो रेड में ट्रबल कोड बन के आ रहा है वो है सिलेंडर 3 इंजेक्टर कंट्रोल सर्किट और अपस्ट्रीम ऑक्सीजन सेंसर हीटिंग सर्किट और मिसफायर ऑन 3 नंबर सिलेंडर, मिसफायर ऑन सिलेंडर 3। तो गाड़ी को एक बार बंद करेंगे और करेंगे अगेन स्विच ऑन। और स्विच ऑन करने के बाद में इन जो कंप्लीट जो DTC है इनका ले लेते हैं स्क्रीनशॉट। और स्क्रीनशॉट लेने के बाद में करेंगे इसको इरेज और देखेंगे कौन सा ट्रबल कोड कंटिन्यू बन रहा है रेड के अंदर, कौन सी DTC इरेज हो रही है, ताकि जो करंट में DTC है उनको मैं चेक कर सकूं और उन्हीं पे वर्किंग कर सकूं। क्योंकि काफ़ी DTC आ चुकी है तो सब पे काम करना तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन एक बार जो करंट प्रॉब्लम्स है उनके बारे में अपन वर्किंग करेंगे। उसके बाद में अगर फिर स्टोर में अगर DTC आएगी रनिंग के समय तो फिर इसको प्रोसेस फॉलो करेंगे। तो सबसे पहले जो DTC है वो चेक कर लेते हैं। तो वर्क इन प्रोग्रेस पे है, अभी देख सकते हैं इंस्ट्रूमेंट पैनल में, और उसमें 1 DTC दिखा रहा है। अभी इंजेक्शन कंप्यूटर ओपन करेंगे तो आप देख सकते हो अपस्ट्रीम ऑक्सीजन सेंसर सर्किट की लाइट आई हुई है। तो गाड़ी को करते हैं स्टार्ट और देखते हैं कौन सी DTC आई हुई है। तो गाड़ी मैंने स्टार्ट कर दी है और इधर देखते हैं कौन सी आई हुई है। तो आप देख सकते हो इंजन कंट्रोल सर्किट की लाइट आ चुकी है, यानी मेरा 3 नंबर इंजेक्टर कंट्रोल सर्किट का लाइट आ चुका है। और इसको थोड़ी देर रनिंग रखेंगे कि यहाँ पर कौन सा DTC आ रहा है। और इधर भी चेक करेंगे कि अभी इंजन चेक लाइट जा चुका है और जिगजैग आ रहा है कंटिन्यू। तो अभी थोड़ा एक्सीलरेशन, थोड़ा सा AC को ऑन करेंगे ताकि पता लगे मिसिंग किस टाइप से आ रही है। देख सकते हो AC ऑन करते ही वापस ऑफ कर देते हैं। मिसिंग ज़्यादा बढ़ चुकी है और यहाँ पर 3 नंबर सिलेंडर भी मिसफायर करने लग गया है। अगर इंजेक्टर काम नहीं करेगा 3 नंबर का तो मिसफायर करेगा। तो मिसफायर 3 नंबर सिलेंडर पर वर्किंग करेंगे आज, और जो DTC है उसको फॉलो करेंगे, यानी इंजेक्टर कंट्रोल 3 नंबर का जो इंजेक्टर है उसकी वायरिंग को ट्रेस करेंगे। और 3 नंबर मिसफायर क्यों कर रहा है उस पर पूरा कंप्लीट ये वीडियो रहने वाला है। तो वीडियो को स्किप ना करें, लास्ट तक बने रहिए ताकि फुल इन्फॉर्मेशन मिले आपको मिसफायर के रिगार्डिंग हमें क्या फॉलो करना है। तो ये मेरा DTC आ चुका है और इधर भी आप देख सकते हो ये भी मेरा साउंड कर रहा है, यानी काफ़ी वाइब्रेशन है। AC ऑन करने के बाद का एक बार मैं आपको रिव्यू दिखा देता हूँ आगे का कि किस टाइप से मेरा इंजन मिसिंग कर रहा है, ताकि क्लियर रहे वीडियो। तो आप देख सकते हो काफ़ी मिसिंग कर रहा है, यानी AC ऑन करने के बाद में और भी ज़्यादा कर रहा है मिसिंग, देख सकते हो। कंप्रेसर ऑन है, काफ़ी मिसिंग कर रही है मेरी गाड़ी। तो इसका सॉल्यूशन करेंगे आज सबसे पहले। तो AC को कर देंगे ऑफ और प्रोसेस निकाल लेते हैं 3 नंबर इंजेक्टर का, कि 3 नंबर का जो इंजेक्टर है मेरा फर्स्ट DTC रहता है उसको फॉलो करना सबसे पहले प्रायोरिटी रहता है। तो जो सर्किट का जो DTC बन के आ रहा है 3 नंबर इंजेक्टर कंट्रोल सर्किट, तो उसको चेक करते हैं और इसका प्रोसेस डायग्राम निकाल लेते हैं। जो इसका प्रोसेस है वो देख सकते हो, यानी जो कंपोनेंट है मेरा 195 3 नंबर इंजेक्टर का,
उसके जो कनेक्शन है 3FB और 3CT, इन पे एक पे सिग्नल आएगा, एक पे पावर सप्लाई आएगा। आप देख सकते हो जो 3CT कनेक्शन है उस पर सिग्नल आएगा और एक पे पावर आएगा। तो वो चीज़ चेक करेंगे और इसका डायग्राम भी निकाल लेते हैं, जो कि मैंने निकाल लिया है। डायग्राम निकाल लेते हैं। डायग्राम निकालने के बाद ही कंफर्म हो पाएगा कि वायरिंग किधर किधर से जा रहा है इसका, ऐसे पता नहीं लग पाएगा। तो इसका कंप्यूटर देख लेते हैं 195 कहाँ पे है मेरा, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो 195 ही मेरा इंजेक्टर कंट्रोल सर्किट का है। आप देख सकते हो इसका जो एक वायर है वो जा रहा मेरा ब्लू कलर का वायर है, एक पिंक टाइप का है, वाइट कलर टाइप का है, वाइट कलर का वायर है। तो ये 2 नंबर का जो वायर जा रहा है वो 45 पिन नंबर पे जा रहा है। आप देख सकते हो ब्लू कलर का जो वायर है सीधा ECM से इंजेक्टर में आ रहा है, सिग्नल आ रहा है। और जो 1 नंबर का जो वायर है वो मेरा जा रहा है, 1 नंबर का जो वायर जा रहा है सीधा इनमें जा रहा है, फ्यूज में जा रहा है, 197 फ्यूज पे। तो इन पे फ्यूज पे जा रहा है। पावर सप्लाई चेक करेंगे इन पे, यानी जो मेरा 1 नंबर का जो वायर है, 1 मिनट कहाँ गए, थोड़ा ऑफ हो गया था, थोड़ा वापस से निकालना पड़ेगा, इंजन में जाना पड़ेगा, इंजेक्शन इलेक्ट्रिक इंजेक्शन में जाना पड़ेगा। तो जो मेरा ऑप्शन है वो सेकंड वाले ऑप्शन में जाना पड़ेगा मेरे को डायग्राम के लिए। और यहाँ पर देखना पड़ेगा कि कौन सा था मेरा, कंप्लीट करना पड़ेगा। डायग्राम निकाल लेते हैं और चेक करेंगे कि यहाँ पर कौन सा वाला था मेरा, 195 में था। तो पूरा कंप्लीट जूमिंग कर लेते हैं ताकि क्लियर रहे वीडियो के अंदर। तो मेरा 195 में आप देख सकते हो। बाकी ये फ्यूज में जा रहा है, इनमें फ्यूज में होता हुआ चारों तरफ घूम रहा है, यानी पावर का जो वायर है वाइट कलर का है। तो बाहर चल के फ्यूज चेक करेंगे वायरिंग। तो बंद करते हैं गाड़ी को, इग्निशन स्विच ऑन करेंगे और बाहर सप्लाई चेक करेंगे। 1 नंबर के ऊपर सप्लाई आ रहा है नहीं आ रहा, और 2 नंबर पे जो मेरा वायर है जहाँ से ECU से सिग्नल आना चाहिए, तो दोनों की एक का कंटिन्यूटी चेक करना, एक का पावर सप्लाई चेक करना। तो करते हैं एक बार इसको वायरिंग को चेक। तो सबसे पहले 3 नंबर का जो इंजेक्टर है इसका कनेक्शन निकाल लेते हैं और चेक करते हैं यहाँ पर कि ब्लू और वाइट कलर का वायर आप देख सकते हो, यानी जो मेरा 2 नंबर का वायर है वो ब्लू कलर का है और 1 नंबर का वाइट कलर का है। तो 1 नंबर पे हमें पावर सप्लाई चेक करनी है। पावर सप्लाई चेक करते हैं इसकी बार क्या कंडीशन है। तो 1 नंबर वायर पे लगा दिया है मैंने इधर से ब्लू कलर को, और एक को ग्राउंडिंग करना है। तो वोल्टेज आना चाहिए, जो कि वोल्टेज आ रहा है स्विच ऑन के अंदर, स्विच ऑन के अंदर। तो प्रॉपर वोल्टेज फाउंड हो रहा है, इसका मतलब मेरा पावर सप्लाई इनका जो सर्किट है बिल्कुल प्रॉपर ओके है। अब नेक्स्ट चेक करेंगे इसका सिग्नल सिग्नल आ रहा नहीं आ रहा। सिग्नल के अंदर 12 वोल्टेज आनी चाहिए, यानी 5 वोल्ट आना चाहिए। तो आ रहा नहीं आ रहा वो चीज़ चेक कर लेते हैं एक बार। तो दूसरा ब्लू कलर पे लगाना है, तो इसकी वायरिंग ट्रेस करेंगे, जो कि दिखा देते हैं। ब्लू कलर का जो वायर है वो ECM के 45 पिन पे जा रहा है। आप देख सकते हो 45 पिन पे जा रहा है, 2 नंबर का वायर है। 45 पे चेक करेंगे, ECM के 45 पिन नंबर पे। तो ECM का कनेक्शन निकालना है आपको सबसे पहले। तो इसकी 45 नंबर पिन चेक करेंगे कि वहाँ पर उसका जो है वो नहीं है, कंटिन्यूटी आ रहा है नहीं आ रहा। तो अब यहाँ पर देख सकते हो आप, यहाँ पर 36 लिखा हुआ है और मेरा जो 45 है। तो चेक करेंगे, ये 24 है मेरा, 24, 36, 34, ये 48। तो 48 से अपन चेक करेंगे, 48, ये मेरा 48, 47, 46, ये मेरा 45। तो यहाँ लगाएंगे इसको, और इसको लगाने के बाद में यहाँ पर मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी भी सेट करना है, इसको ऑन करना है। एक प्रो ब्लू कलर वाले वायर पे लगानी है, और दूसरा जो पिन है मेरा वो इस पे लगाना है, टच करना है और देखना है कि कंटिन्यूटी आ रहा नहीं आ रहा। तो आप देख सकते हो कंटिन्यूटी बजर नहीं बज रहा है इसके अंदर। तो इसका मतलब मेरा ये वायर है कहीं ना कहीं शॉर्ट है। तो इस वायर को ट्रेस करेंगे और वायरिंग को छीलेंगे कि कहाँ पर प्रॉब्लम है। तो चेक करते हैं एक बार। तो मल्टीमीटर को करेंगे साइड में, तो एयर फिल्टर करेंगे ओपन, इसको करते हैं साइड में, और यहाँ से वायरिंग चेक करेंगे कि कहीं कटी फटी तो नहीं है, वायर कहाँ से प्रॉब्लम है इसका इंजेक्टर का। तो एक बार छीलते हैं इसको। तो इसकी वायरिंग को छीलेंगे, यहाँ से कट करेंगे।
बिल्कुल पैक पड़ी है, इसको छील लेते हैं एक बार। छील लिया ऐसे वायरिंग एक बार, और इसको टैपिंग को हटाएंगे यहाँ से। भाई आप देख सकते हो पहला ही वायर मिल चुका है मेरे को, आपको दिखा दूँ मैं, आप देख सकते हो। यानी यही वायर मेरे को मिल चुका है, वाइट कलर का वायर है। देखेंगे हो सकता है ये ऑटो सेंसर का वायर हो, क्योंकि ऑटो सेंसर की भी लाइट आई हुई है इसके अंदर। तो वायर तो सारे ही चेक करने पड़ेंगे, और वायर चेक कर लेते हैं, क्योंकि ऑटो सेंसर की लाइट आ रही है। ऑटो सेंसर का लाइट का वायर भी हो सकता है। अब ये मेरा इंजेक्टर कंट्रोल सर्किट का नहीं मिला, वो ब्लू कलर का वायर है। इसको ट्रेस करेंगे, तो चेक करते हैं एक बार। ये देख सकते हो, ये भी यहाँ से डैमेज निकला है, ये देख सकते हो। बिल्कुल लाइव दिखा रहा हूँ मैं आपको, इसमें कोई गड़बड़ नहीं है। वीडियो हमेशा जेन्युइन बनाता हूँ मैं। तो आप देख सकते हो ऑटो सेंसर का वायर और मेरा ये जो वायर है, ये दोनों ही मेरे एक ब्लू कलर का और एक वाइट कलर का है वायर है, और मेरे को मिल चुका है, आप देख सकते हो। यानी एक मेरा जो ब्लू कलर का वायर है, ये जो मेरा ब्लू कलर का वायर है, ये ऑटो सेंसर का है वाइट कलर का वायर। तो ये आप देख सकते हो, यहाँ से ही निकालने पर ही मेरे को प्रॉब्लम मिल चुकी है। यानी दोनों की जो लाइट है, इसी वजह से लाइट आ रही है। ये देखिए इंटरनली फॉल्ट है ये। इसको रिपेयर करेंगे एक बार और चेक करेंगे कि कहाँ से इशू है। रिपेयर करते हैं एक बार वायरिंग को, एक बार वायरिंग को करेंगे रिपेयर। कैमरा पकड़ने वाला नहीं है, तो दोनों सारे साथ एक साथ काम करने पड़ते हैं। थोड़ा एंगल सेट करना पड़ेगा कैमरे का, तो आप देख सकते हो। वापस से हिल चुका है मेरा कैमरा। वायर छील लिया है एक, तो मैंने दूसरे वाले को छील लेते हैं। इस वाले को छील लेते हैं, दिखाऊंगा क्योंकि कैमरा पकड़ने वाला कोई नहीं है। तो रिपेयर करके एक वायरिंग को एक बार चेक करेंगे। तो अभी मैंने दोनों प्रॉपर वायर लगा दिए हैं, रिपेयर कर दिया है अच्छे से पूरा। फिर उसको फिटिंग करूँगा, एक बार गाड़ी में चल के चेक करेंगे। और इधर से जो मेरा कनेक्टर है, इसको पिन निकाल लेंगे और कनेक्टर को करेंगे फिक्सअप। और चेक करेंगे कि प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हुआ या नहीं हुआ। ये इसको पहले पैक कर लेते हैं, बाद में करेंगे। तो अच्छे से टैपिंग कर दी है, आप देख सकते हैं बिल्कुल प्रॉपर टैपिंग करनी है। और फोल्ट मेरे को सामने ही मिल गया था, निकालते ही, ज़्यादा मशक्क़त नहीं करनी पड़ी। वायरिंग वगैरह मैंने ट्रेस कर ही ली है, और फॉल्ट को देखेंगे। अंदर चलते हैं एक बार, तो इसको करते हैं मिनिमाइज और चलते हैं सीधा फॉल्ट के ऊपर। तो फॉल्ट एक बार मेरे को डिलीट करना पड़ेंगे सारे फोल्डों को, तो एक बार स्विच ऑफ करके ऑन करना पड़ेगा। तो ऑन कर दिया है मैंने। एक बार सारे कोड क्लियर करने पड़ेंगे ताकि कौन सा जा रहा नहीं जा रहा। आप देख सकते हो अपस्ट्रीम ऑक्सीजन सेंसर का भी लाइट आया हुआ है इसके अंदर, और मिसफायर 3 नंबर सिलेंडर का आया हुआ है, और इंजेक्टर कंट्रोल सर्किट का है। तो एक बार सबको इरेज करेंगे वापस से, काफ़ी कोड आए हुए थे। तो किस तरीके से वायरिंग को मैंने ट्रेस किया है, सबसे फर्स्ट में जो प्रोसेस फॉलो किया है, ये सब 1 2 3 जितने भी इंजेक्टर है उन पे सब पे एक वायर है, उन पे सभी पे पावर सप्लाई रहेगा, और एक पे सिग्नल रहेगा जो सीधा ECU से आता है। तो वो ये डायग्राम सब पे कंप्लीट यही रहेगा, यही फॉलो प्रोसेस रहेगा तीनों इंजेक्टरों के लिए, जिस तरीके से मैंने किया है। इसमें हो सकता है पिन नंबर 45 हुआ तो उसमें अलग चेंजिंग हो सकता है। अगेन एक बार क्लियर कर लेते हैं। तो गाड़ी मिसिंग कर रही थी, जर्किंग कर रही थी, और DTC कोड आ रहा था। अब देखेंगे फाइनली कौन सा कोड आ रहा है इसमें भी। अभी मैंने 2 वायर मिले हैं मेरे को। एक तो ऑटो सेंसर का वायर मिला था वाइट कलर का, हीटिंग सर्किट की लाइट आई हुई थी, और दूसरा जो मेरे को मिला था इंजेक्टर कंट्रोल सर्किट का, जो कि मिसिंग कर रहा था। अभी क्या फॉल्ट है वो चीज़ चेक कर लेते हैं। अभी भी इसमें ऑटो सेंसर का लाइट आया हुआ है, तो एक बार चेक करते हैं। गाड़ी को करेंगे स्टार्ट। तो गाड़ी का ये बैरल भी थोड़ा सा ऐसा ही है, तो गाड़ी को करेंगे स्टार्ट। गाड़ी स्टार्ट हो चुका है मेरा। तो लाइट तो मेरा अभी भी आ रहा है, आप देख सकते हो इंजेक्टर कंट्रोल सर्किट का, और ऑक्सीजन सेंसर का लाइट मेरा जा चुका है। और देखते हैं मिसिंग कर रहा है कि अभी भी वो अभी हो। सॉरी, अपन ने जो इंजेक्टर का जो सॉकेट है वो नहीं लगाया, अपन बाहर चल के चेक करेंगे। तो वो लगाया नहीं लगाया अपन ने, क्योंकि वायरिंग चेक की थी तो अपन ने लगाया नहीं। स्विच ऑफ करेंगे यहाँ से और देखते हैं वहाँ पर
अपन ने सॉकेट लगाया नहीं इसलिए लाइट आ रहा है। एक बार सॉकेट लगाएंगे क्योंकि सॉकेट बाहर रखा हुआ है, आप देख सकते हो। तो ये थोड़ा मिस्टेक हुआ है यहाँ पर, तो वापस लगाएंगे और दोबारा चेक करेंगे। ऑटो सेंसर का लाइट फास्ट में जा चुका है, तो प्रॉपर से लगाना है यहाँ पर। तो सॉकेट मैंने लगा दिया है, आप देख सकते हो। और ऑटो सेंसर का सॉकेट भी लगा हुआ है, इधर से भी दिखा देता हूँ आपको। ये मेरा ऑटो सेंसर का सॉकेट है। यहाँ पर थोड़ा फ्लश नहीं चल रहा है क्योंकि टेम्परेचर हाई हो चुका है मोबाइल का, तो जल नहीं रहा है। तो एक बार चेक करेंगे, अगेन चेक करते हैं। स्विच ऑन करेंगे और देखेंगे कि DTC इरेज हुआ है या नहीं हुआ, और लाइट कौन सी गई है या नहीं गई इसके अंदर। तो एक बार वापस से डिलीट करना पड़ेगा क्योंकि अभी मैं अपन ने जो चेक किया था तो इंजेक्टर कंट्रोल का सर्किट ओपन रह गया था, इस वजह से वो लाइट गया नहीं। तो एक बार दोबारा अगेन चेक कर लेते हैं लगा के, क्योंकि ECU का कनेक्टर अपन ने लगा दिया था और वायरिंग को रिपेयर करके उसको अच्छे से टैपिंग कर दी थी, लेकिन उसका सॉकेट नहीं लगाया था। तो ये भी याद रखना है आपको। थोड़ा जल्दीबाजी हो गया क्योंकि कैमरा पकड़ने वाला कोई है नहीं मेरे पास, तो कैमरा भी मेरी को पकड़ना पड़ता है। तो थोड़ा सा काफ़ी सामना करना पड़ता है, वीडियो बनाते समय काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ती है। तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। अभी देख सकते हो आप सारे कंप्यूटर है वो विदाउट फॉल्ट हो चुके हैं। विदाउट ओनली प्रेजेंट मेरा इंस्ट्रूमेंट पैनल है, तो उसमें देख लेते हैं किसका DTC बना हुआ है। केन कम्युनिकेशन का है, वो इसलिए आ रहा है कि मेरा एयरबैग कंप्यूटर नॉट डिटेक्टेड हो रहा है, इसलिए प्रॉब्लम आ रहा है। तो अपन इंजेक्शन कंप्यूटर को देखेंगे और गाड़ी को करेंगे स्टार्ट और देखेंगे मिसिंग कर रहा है नहीं कर रहा है। बाहर का भी मैं व्यू दिखाऊंगा, आप देख सकते हो। अभी ओनली मेरा जो लाइट है वो जा चुका है, ओनली एयरबैग का लाइट आ रहा है और मिसिंग भी नहीं है गाड़ी के अंदर। बिल्कुल साइलेंट हो चुका है गाड़ी, और इधर भी कोई DTC नहीं आ रहा, आप देख सकते हो। यानी मेरे एक साथ मेरे 2 फॉल्ट क्लियर हुए हैं, अपस्ट्रीम ऑक्सीजन सेंसर का, मिसफायर सिलेंडर 3 नंबर का और इंजेक्टर कंट्रोल सर्किट का, यानी सारे फॉल्ट मेरे क्लियर हो चुके हैं। बाहर चल के देखेंगे कि क्या इशू है इस समय, कि किस तरीके से वाइब्रेशन है इंजन का, तो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हुआ है नहीं हुआ, आप देख सकते हो। इंजन बिल्कुल साइलेंट मोशन में है हमारा, कोई भी इशू नहीं है। गाड़ी मेरा स्टार्ट है, आप देख सकते हो। तो मेरा फाइनली प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। कंटिन्यू दिखा देता हूँ मैं आपको कि मेरा प्रॉब्लम बिल्कुल सॉर्ट आउट हो चुका है। क्योंकि पन्ने यहाँ पर फॉल्ट जो मेरा निकला था वो वायरिंग का फॉल्ट निकला था। बिल्कुल ही पता ही नहीं लग रहा इंजन मेरा फॉल्टी है या नहीं है, मिसिंग कर रहा है नहीं कर रहा, क्योंकि गाड़ी बिल्कुल नॉर्मल तरीके से स्टार्ट है मेरा गाड़ी। प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो चुका है। तो फाइनली गाड़ी मेरा स्टार्ट है, आप देख सकते हो, और प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। तो जिस तरीके से मैंने प्रोसेस बताया आपको कि एक जो वायर होता है इंजेक्टर का, उसमें पावर सप्लाई रहती है और दूसरे पे सिग्नल रहेगा, और उसको पावर चेक करना है और उसके बाद में वायर टू वायर कंटिन्यूटी चेक करना है, तभी हमारा प्रॉब्लम रिजॉल्व होगा। तो जैसे ही मैंने कंटिन्यूटी चेक की, प्रॉब्लम मिला नहीं था मेरे को, तो वायरिंग को सर्किट चेक करना पड़ा और वहाँ से मेरे को ओपन सर्किट मिला और मेरा प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो चुका है। तो थैंक यू दोस्तों, चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। थैंक यू।